टीना जी आपके लिए प्यार भरी शायरी लेकर आए हैं। तो चलिए टीना जी आपके लिए शायरी स्टार्ट करते हैं। ना दिल से होता है ना दिमाग से होता है, टीना जी ना दिल से होता है ना दिमाग से होता है, ये मोहब्बत तो इत्तेफाक से होता है। टीना जी ये मोहब्बत तो इत्तेफाक से होता है, पर मोहब्बत करके मोहब्बत ही मिले, ये इत्तेफाक भी किसी किसी के साथ होता है। ये इत्तेफाक भी किसी किसी के साथ होता है। टीना जी